Dust of Snow by Robert Frost. Central idea. Dust of Snow is a small poem composed by the famous American poet Robert Frost. यानी Dust of Snow दोस्तों एक small poem है, एक छोटी कविता है, composed by the famous American poet Robert Frost, जो कि लिखी गई है बहुत ही famous American poet Robert Frost जी द्वारा. The poem expresses the significance of small things in changing one's attitude. यानी ये जो poem है वो express करती है, यानी दर्शाती है the significance of small things, यानी छोटी चीज़ों के महत्व को, in changing one's attitude, यानी किसी के दृष्टिकोण को बदलने में. यानी ये जो कविता है दोस्तों वो किसी के दृष्टिकोण को बदलने में जो छोटी चीज़ है उनके महत्व को दर्शाती है. द पोएट अप्रिशिएट्स द ब्यूटी ऑफ द स्नोफ्लेक्स विच चेंज्ड हिज मूड एंड सेव्ड मैनी प्रेसियस मोमेंट्स फ्रॉम बीइंग वेस्टेड अवे. यानी जो पोएट हैं वो अप्रिशिएट करते हैं, यानी सराहना करते हैं द ब्यूटी ऑफ द स्नोफ्लेक्स, यानी जो स्नोफ्लेक्स हैं, यानी जो बर्फ़ के कण हैं उनकी ब्यूटी को, उनकी ब्यूटी की सराहना करते हैं. विच चेंज्ड हिज मूड, यानी जिन्होंने जो कवि हैं उनके मूड को चेंज कर दिया. एंड सेव्ड मैनी प्रेसियस मोमेंट्स, और बचा लिया बहुत ही कीमती छड़ों को फ्रॉम बीइंग वेस्टेड अवे, बर्बाद होने से. यानी जो कवि हैं बर्फ़ के टुकड़ों की सुंदरता की सराहना करते हैं और कहते हैं कि उनका जो मूड है उसको उन्होंने बदल दिया और उनके जो बहुत ही कीमती छड़ थे उसको बर्बाद होने से उन्होंने बचा लिया. द क्रो सेक्स ऑफ द स्नो डस्ट फ्रॉम द हेमलॉक ट्री. यानी जिस तरीके से हेमलॉक ट्री के ऊपर से हेमलॉक का जो पेड़ है उससे कौवे ने जो बर्फ़ को गिराया या झाड़ा, मीन्स हटाया, जो पेड़ पर जो बर्फ़ जमी थी उसको हटाया, उसी तरीके से द सेम वे, उसी तरीके से वन कैन सेक ऑफ द सैडनेस फ्रॉम वंस हार्ट. यानी उसी तरीके से कोई व्यक्ति अपने दिल से जो सैडनेस है, जो उदासी है, उसको हटा सकता है.